फिनिश कर दस्यो ਉਹ ਮੈਂ ਸਟਾਪ ਕਰ ਜੀ 3 ਪਾਰਟ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈ ਉਹ ਮੈंने ਫਿਨਿਸ਼ ਕਰ ਸੀ ਪਾਰਟ 1 में तो वेट कर बिस्मिल्लाह पढ़ी बाबा से पूछ रहा हां ना मैं स्लिप हो गया ना पट्टे तो निकला था दोनों थोड़ा सारा साफ है दोनों का भी थोड़ा सारा शीशे की तो क्या करना ना ना आदमी ना तो पानी आना चाहिए तू ठीक हो नमक से काटना मत नहीं से रहते छापरी दुकान यार मैं बोलने जरा जा याद हो गया नहीं मानना मेरी बात क्या करियो प्रोग्राम का खराब है बहुत मजा पे आंदे देखो काम में करियो बाद आगे चला यार मैं मसाले वाला काम खराब है तुझे दो सैने बंदे चला बीच थोड़ी सी जोन क्यों नहीं चले गाड़ा किसी वो जो था ले तो तेरा मीडियम दुकान से पोस्ट ही होंगे यार हां वो तो खैर वो ना कि स्कूल बैठ रहे हो वो भाई भाई निकाले है ना खैर आई दे दे ना काम तो दे चल अगर गिरफ्त भाई सर नहीं मुझे ओ भैया ये हो पके वाटे रखने ना ये लड़नी चला ब्लॉक अब लाने के क्या क्यों रखो आज कर इसमें चला ब्लॉक तो कोटा तो परला पक्का है ना तो नहीं छोड़ ज्यादा बात आधा घंटा पहले कब पूछने को चले गए आधा घंटा लेट निकला फिर के साथ ये जाके ना खाना है ना उसका दिन वही पहुंचा है पिज़्ज़ा खाना है तो उसका मोबाइल रख कर चार्जिंग पे लगा कल उधर बजी थी यार ऐसे करो खड़ा क्या करो भाई क्या करते हो यार जीव इंसान हो कोई कड़ाई नहीं आगे लगे नहीं ये मेरे को ना लगा कि ठीक ठाक काम हो गया जरा सा तारे लाओ कड़ाई लगा क्या रहेगा ये
अभी लगाया गया था वो पास से घूमना जरा जोन दी सब्जी बड़ी है पूरा कर दिया बटाई ऊपर आने को दिया आवाज ओए जरा चलो आ चलो वो ना दियो है ना लगती नहीं तले पई ना पानी भरी क्यों लगे बस ठीक पानी तो सुबह बड़े ठंडे है यार हवा चल पई है ना अरे देखो कितने बड़ा है शुरू ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਸੁਖਾ ਲਿਆਵਾਂ ਲੈ ਅਸਮਾਨ ਸੈੱਟ ਕਰ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਸਹੀ ਬਣਾ ਕੇ ਸਹੀ ਕਰਕੇ दो चपेड़ा मारो आया इतना के जाने ट्राई करके वैसी चला रहा है ओ आगर होने राग लाग गई हां ना वो चलो चेक कर पास कितनी लाइन दूसरी से वही करती है काला वो